पटौदी की मौत से थर्राया कानपुर जू। गोरखपुर से वापस शेर पटौदी की मौत ने चिड़ियाघर प्रशासन को कटघरे में लाकर खड़ा कर दिया है। पटौदी की मौत बर्ड फ्लू के कारण हुई है। उसके बाद कानपुर चिड़ियाघर में वन्य जीवों की मौत का मामला लगातार सामने आ रहा है और अभी तक 3 मौतें हो चुकी हैं, जिससे एक राष्ट्रीय पक्षी मोर है और लेकिन जू प्रशासन इस पर चुप्पी साधे हुए जनता के सवाल बढ़ते जा रहे हैं, जिसको देखते हुए आज डीएफओ कानपुर नगर ने श्रद्धा यादव ने वार्ता के दौरान बताया कि पटौदी को जब गोरखपुर लाया गया था तब वो बर्ड फ्लू से ग्रसित नहीं था। अब सवाल यह उठता है कि पटौदी को कानपुर लाने का निर्णय क्यों लिया गया? क्या गोरखपुर के चिकित्सक योग्य नहीं थे या कानपुर के चिकित्सक ज्यादा योग्य थे? देखिए क्या है कि सैनिटाइजेशन के, हाइजीन के कोई नए स्टेप्स नहीं होते हैं जो हम फॉलो कर रहे हैं, उसी को ही इंटेंसिफाई और उसको कैसे बेटर कर सकते हैं वो कर रहे हैं। जैसा मैंने अभी बोला कि केमिकल्स एंटीवायरल रहे हमारे जो भी सैनिटाइजेशन में यूज किए जाते हैं, तो वेरिकॉन है, पानी में डालने के लिए होता है, उसमें ऑक्सीजन भी बना रहता है जिससे कि जो हमारे वाटर के एनिमल हैं वो भी रहे। इसी तरीके से हाइड्रोक्लोराइड हो गया या फिर पोटेशियम का मैग्नेट हो गया, तो ये एंटीवायरल जो सब्सटेंसेज है वो यूज कर रहे हैं। और क्योंकि वायरस है तो टेम्परेचर से ही वो किल होता है, ग्लोटॉसिन वगैरह यूज कर रहे हैं सैनिटाइज करने के लिए। और एंट्री गेट पे जैसे आप लोग देखते हो कि कोई भी व्हीकल एंटर करता है तो पोटेशियम परमैंगनेट का सोल्यूशन पड़ा हुआ है, तो वो सब प्रिवेंटिव मेजर यूज किए जा रहे हैं। इस समय पोल्ट्री का जो भी प्रोडक्ट है जो बाहर से आता था उसको एकदम मैंने चेक कर दिया है। हमारे जितने भी कीपर्स फूड हैंडलिंग कर रहे हैं, एनिमल से हैंडलिंग कर रहे हैं, तो बिना पीपीई किट के वो नहीं कर रहे हैं। और इसके अलावा हम लोगों की इम्यूनिटी पर ध्यान दे रहे हैं, न सिर्फ अपने जानवरों की बल्कि अपने स्टाफ की भी इम्यूनिटी, जिससे कि किसी भी बीमारी के वो कैरियर ना बने। और किसी स्टाफ की अगर बीमारी की खबर हमें मिलती है तो हम उसको ऑफ भी देते हैं, ताकि कोई भी तरह का इन्फेक्शन जो है वो फैले नहीं। और सैंपल्स आईवीआरआई और भोपाल 2 जगह भेजे गए हैं। ये सारी की सीबीआई की टीम भी आई थी, उन्होंने भी सैंपल लिया हुआ है, तो लगभग 30-40 के करीब सैंपल्स जो है वो हमारे जा चुके हैं। देखिए क्या है कि हम हमारे पास रिजल्ट की अभी आए नहीं है। जो हमारी स्ट्रेटेजी है जो हमने बर्ड फ्लू से निपटने के लिए बनाई है उसके अकॉर्डिंग तो हम 2-3 महीने तक अभी ये इंटेंसिटी से जारी रखेंगे, बिकॉज हम लोग ये नहीं चाहते हैं कि डिजीज दोबारा से लौट करके आए, क्योंकि बहुत एफर्ट से इसको हम लोगों ने कंटेन किया है। और अगर हम ये आगे तक कंटिन्यू कर पाएंगे तो मेरे ख्याल से और बेहतर होगा, दोबारा इस तरह का कोई अप्रोच नहीं होगा। देखिए जो मुझे बताया गया है वो ये है कि उस स्तर से लिया गया निर्णय, तो जो मुझे बताया गया है उसके हिसाब से वो उस स्तर से लिया गया निर्णय। चिड़ियाघर की प्लानिंग सेम रहेगी, जैसे अभी हम बर्ड फ्लू के लिए अपनी रेगुलर पेट्रोलिंग का काम कर रहे हैं या जैसे भी हमारे लोग हैंडल कर रहे हैं, चाहे अभी डिजीज का रहे यहाँ पे या एकदम 2 सैंपल नेगेटिव आकर के खत्म हो जाए, हमारी स्ट्रेटेजी यही रहेगी। सैनिटाइजेशन हो या और भी चीजें जो हम लोग सेफ्टी प्रिकॉशंस ले रहे हैं या इम्यूनाइज करने का जानवरों को काम कर रहे हैं, तो ये चलता रहेगा। आप मान के चलिए कि क्योंकि हम 10 के अराउंड जैसे खोलने के पर भी विचार कर सकते हैं, तो हम ये चाहेंगे कि विजिटर्स की भी सेफ्टी बनी रहे और हमारे अंदर के जानवरों की और स्टाफ की भी बनी रहे। तो कम से कम 2-3 महीने तो हम ऐसे ही फॉलो करेंगे और उसके बाद हम उसे रेगुलर हाइजीन का रूटीन बनाएंगे।